सावन में सोमवार के दिन चुपचाप शिवलिंग से उठाकर घर में रख देना, ये एक चीज। घर में हो जाएगा सुख समृद्धि का वास, नहीं रहेगी अन्न धन की कमी। आखिर कौन सी चीज उठाकर लानी चाहिए, चलिए जानते हैं। उससे पहले हे भोलेनाथ, जो भी कोई आपके चरणों में लाइक और कमेंट में हर हर महादेव लिखे, उसका जीवन खुशहाल बना देना। सावन में किसी भी सोमवार के दिन सुबह सुबह एक सफेद कपड़ा लेना है। उसमें आपको एक मुट्ठी चावल डालकर एक पोटली बना लेनी है। उसके बाद एक लोटा में शुद्ध जल लेकर उसमें गंगा जल मिलाएं और शिवलिंग पर अर्पित करें। फिर इस पोटली को शिवलिंग से छुआकर अपने घर के अलमारी या व्यापार स्थल पर रखें। इससे आपके जीवन में धन और